तो आज मैंने ट्रैक्टर गाड़ी चढ़ के अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती कर दी, जिसके चलते मेरे साथ कुछ ऐसा होने वाला था ये कभी मैंने सोचा नहीं था। तो बाबू मैं शायद सवेरे सवेरे करने लगता हूँ अपने दांतों की धुलाई, क्योंकि जीवन में मेरे लिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट यही है। और बाबू मुझे थोड़ी देर पश्चात मैं चल देता हूँ ट्रैक्टर पे सवार होकर खेतों की ओर। और ये राइड मेरे लिए किसी ऑफ रोडिंग से कम नहीं थी, क्योंकि हमारे इधर का रास्ता इतना ज्यादा खराब था, क्या ही बोलूं आप सभी को। खैर मेरा हालत तो आप सभी देख ही सकते हो। खैर किसी बूढ़े आदमी को अगर इसमें बैठा दो तो अगले दिन उसका राम राम हो जाएगा। और चलाने वाला कोई और नहीं मेरा चाचा जी था। और आखिरकार मैं ट्रैक्टर से फाइनली उतर ही गया। अब मानो जान में जान वापस आई। और फाइनली हमारे खेत में जुताई स्टार्ट हो जाती है। थोड़ा देर वहाँ पे रहने के बाद एक्सटर्नर को लेके और उसमें चाबी लगा के मैं चल देता हूँ घर की। वैसे ब्लॉग पसंद आया तो ब्लॉग को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय।